गर्मियों में एक छोटा सा पानी का बाउल किसी की जान बचा सकता है। तो हाय, आज का मौसम कितना प्यारा लग रहा है ना। ठंडी हवाएं भी चल रही हैं, बादल और एक सुकून सा फील हो रहा है। और मैं ये सब नज़ारा लेने के लिए छत पे आई हूँ और उसी के साथ मैं अपनी एक हैबिट आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ। सुबह उठकर मैं सबसे पहला काम करती हूँ, पक्षियों के लिए पानी रखती हूँ और दाना भी रखती हूँ। तो सभी लोग रखना, मेरा ये रिक्वेस्ट है आप सबसे। गर्मियों में हम सबको अपनी टेरेस, बालकनी या घर के बाहर एक छोटा सा पानी का बाउल जरूर रखना चाहिए। हमारे लिए बस एक बाउल पानी है, लेकिन उन बेजुबान पक्षियों के लिए पूरी राहत है। कभी ये जरूर करके देखना। मैं तो कहती हूँ कल से ही ये करके देखना, कितना सुकून मिलता है। और आज तो मेरे गमले में नए फूल भी आ गए। सच में नेचर की छोटी छोटी चीज़ें दिल को कितनी हैप्पीनेस देती हैं।